हेलो दोस्तों, यह है LG रेफ्रिजरेटर जो कि डबल डोर का है। इसमें ऊपर कूलिंग बहुत कम आ रही है, जो कि हम अगर कभी फ़ैन भी देखें तो फ़ैन भी जो है प्रॉपर चल रहा है। अगर हम इसका फ्लैप खोल के देखते हैं तो सिर्फ इसमें एक ही लाइन आ रही है, जो कि इसका गैस का प्रॉब्लम है। अभी हम इसको जो है सही से फ्लैश करके हम और कैपरी चेंज करेंगे तो सही रिज़ल्ट आएगा। अब अगर कभी सही से फ्लैशिंग नहीं करोगे तो बार बार जो है चॉकअप होने के चांसेस रहते हैं। ठीक है।